अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अच्छा है। ये पाजरो आज का काम है, ये एक्सीडेंट है, ये तरतीब करेगा इंशाअल्लाह। ये देखो एक्सीडेंट बनाएगा। ये बम्पर ख़राब हो गया और इसका अंदर भी हादिद ख़राब हो गई। ये लाइट भी टूट गया और इसका अंदर जो फ्रेम आता है वो भी ख़राब हो गया। देखा बोनट का सेटिंग कैसा हो गया और ग्रिल भी टूट गया, अंदर से पूरा क्लिप टूट गया। इंशाअल्लाह ये जो पार्ट नया मांगते हैं वो नया लगाएगा और बाकी रिपेयर कर देगा इंशाअल्लाह। आप लोग मेरे साथ रहो अच्छा वीडियो देखने के लिए।